आज है 1 मई गाइस। मैं किसी भी दिन लद्दाख निकल सकता हूँ। आज का दिन तो नहीं, बट आने वाले 5, 6, 7, 8 दिन में आपको समझ में आ जाएगा मैं कब निकलूंगा। आई गिव यू द एग्जैक्ट डेट्स ऑल्सो। मेरे मे वेदर अपडेट के लिए थोड़ा सा वेट कीजिए, 2-3 दिन जाने दीजिए, मैं आपको अपडेट देता हूँ। ऑल माय मराठी पीपल, हॅपी महाराष्ट्र दिवस तुम्ही सगळ्यांना। आणि चला हा व्हिडिओ शुरू करूया। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये आज का, क्योंकि ये है थ्रॉटल बॉडी के बारे में, जो कि मेरी डोमिनार में प्रॉब्लम आया था। किसी भी बाइक्स में आ सकता है। थ्रॉटल बॉडी एग्जैक्टली लोकेटेड कहाँ होता है? गाड़ी मेरी अभी पूरी कवर में खड़ी है, इसलिए मैं इसको निकालना नहीं चाहता हूँ। इतनी गर्मी है कि मैं क्या बताऊँ। तो ये राइडा का कवर है, टॉप बॉक्स के साथ में पूरा अंदर आ गया यार। इधर तो मैं अपना सैडल बैग भी लगा के रखूँगा ना, तो भी इतना सारा जगह रहेगा। ये देखो 0.5x में पूरा जगह ही जगह रहेगा। सही है कवर यार, अभी तक सो फार सो गुड। एंड पानी वानी जो है ये भी सब सटक जाता है। सो एनीवेज मैं आपको बताता हूँ कि वो एक्जैक्टली लोकेशन किधर है। ये देखो गाइस, गाड़ी एकदम चमक रही है, पूरा मैंने एकदम साफ़ सुथरा करके रखा है गाड़ी को। तो फिलहाल अभी इतना ही कवर छोड़ रहा हूँ, क्योंकि मेरे को निकलना है, वैसे अर्जेंसी है थोड़ी। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इधर है ना, एक्चुअली एक कवर आता है इसके ऊपर, वो अभी थोड़ा मिसिंग है। मेरे को राजू को पूछना है भाई कब आएगा। यहाँ पर भी थोड़ा सा रस्टिंग इशू हो गया है। बट इसी के नीचे यानी कि इधर अगर हम देखेंगे ना, ये एरिया है। एक मिनट 0.5 में दिखाता हूँ। तो ये मेरा पाउच, एंड यहाँ पे ना ऊपर एक हेड वाला एरिया है, उधर आता है थ्रॉटल बॉडी। और ये जो जगह है ना, यहाँ से फिर यहाँ से थोड़ा थोड़ा जो हीट एंटिसिपेट होता है, लेकिन डस्ट भी जाता है एंड सेम इधर से भी जाता है। तो यहाँ से आपको थोड़ा डीप अंडरस्टैंडिंग आएगी। इसके नीचे ही किधर से भी थ्रॉटल बॉडी है। मेरा 65,000 किलोमीटर हो गया, और उसके बाद में अभी जाके वो क्लीन हुआ। बट यहाँ से मैंने बहुत चीज़ें सीखी है। सबसे पहले आपको गाड़ी है ना, कभी भी स्लगिश फील होगा, यानी कि आप कितना भी एक्सेलरेशन दोगे ना, फर्स्ट गियर, सेकंड गियर, थर्ड गियर में, अगर आप 60-70 के ऊपर जाने का ट्राई करोगे, गाड़ी जाएगी ही नहीं। 40-50 के स्पीड में समझो, अगर आप कम गियर में चलो तो टक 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 वैसा निकलता है ना, एक आवाज आता है। बट नॉट नेसेसरीली सिर्फ यही एक इशू रह सकता है। ये भी हो सकता है कि आपका ECU का प्रॉब्लम निकले। मेरे केस में मैंने ट्राई किया, बट कोई इशू आया नहीं है, थैंक्स टू बजाज। गाइज बहुत मुझे सपोर्ट किया इन्होंने। अभी कृष्णा बजाज हो गया है, पहले स्वस्तिक था, एंड इनकी लोकेशन जो है वो भी चेंज हुई है यार। उन लोगों का सपोर्ट इज लाइक अनकंडीशनल। इतना जल्दी इतने शॉर्ट नोटिस पे मेरी गाड़ी का काम करके दिया। दिस इज नॉट दैट कि आज मुझे सपोर्ट मिल रहा है क्योंकि लोग मुझे जानते हैं। सिंस डे वन व्हेन आई जस्ट बॉट द बाइक, वहां से मेरा जो है ये जर्नी ऐसा ही रहा है। जैसे मैं अभी लद्दाख जा रहा हूँ, तो वहां पे धूल मिट्टी तो बहुत ज्यादा होती है। अगर आपका भी ऐसा कभी मतलब ना बहुत ज्यादा धूल में चल रहा है, मतलब आपको एक फीलिंग है कि हाँ यार मैं काफी ज्यादा मतलब डस्ट वगैरह अपने इधर है, तो आपके पास ये एक चांस है, एक अपॉर्चुनिटी है कि एक बार थ्रॉटल बॉडी ना जस्ट क्लीन करके ले लो। जैसे ही मेरा थ्रॉटल बॉडी का क्लीनिंग का पॉइंट आया, भाई मेरा इंजन हेड जो है ना ऊपर का, वहां के मेरे 2 जो नट है वो बिल्कुल लीक हो रहे थे, वगैरह जो भी बोलते हैं उसको। उसके जो ओरिंग्स होते हैं ना, पूरा लीक हो रहा था। तो होता है कभी कभी बहुत अच्छे के लिए होता है, क्योंकि वहां पे वो लीक मिल गया, एंड नाउ आई एम लिटिल बिट सिक्योर्ड। बाइक एकदम परफेक्ट परफॉर्मेंस कर रही है। बट अभी भी अपने को जो है सैडल बैग्स को लगा के मुझे सीखना है कि सैडल बैग कैसे लगता है। फिर उसके बाद में उसके अंदर सामान डाल के मुझे एक बार टेस्ट भी करके आना है, पूरा लोड करना है, गाड़ी टेस्ट करना है। सैडल बैग मैंने लास्ट टाइम राजस्थान के टाइम पे चलाया था, और अभी चलाऊंगा सीधा। इंपॉर्टेंट वीडियो था गाइज, इसके लिए मैंने ऐसे ही लिटरली फेस टू फेस एक फ्रंट कैमरा से बना दिया। बिकॉज जैसा आप जानते हो कि मैं अभी प्रिपरेशन में हूँ, तो मैं भी काफी घाई गड़बड़ में हूँ। 12 से 4 के टाइम पे बाहर जाना अवॉइड ही करना। मैं चाहता हूँ बाहर जाके वीडियोस बनाऊं, बट यार क्या बोलूं मैं, इतना ज्यादा गर्मी है कि आई डोंट वांट टू टेक दैट रिस्क। एंड आप भी मत लो, जब हम लोग की जब राइड चालू होगी तब हम देखेंगे कैसे करना है, क्या करना है। इफ यू एंजॉयड दिस वीडियो एंड यू लर्न समथिंग, डू गिव मी अ लाइक एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल एंड फॉलो माई जर्नी फॉर द लद्दाख। 30 दिन का मेरा प्रिपरेशन का रील्स भी है, उसको भी देखना। एंड गाइज मैंने अभी यूट्यूब शॉर्ट्स खोला है, सेपरेट चैनल मैंने खोला है, सो दैट इसके अंदर जो है वो बीच में आते जाते ना रहे। बट उसमें मुझे फॉलो जरूर करना, कि वहां से आपको मेरे वीडियोस क्या है ना, अपने को रीच बढ़ाना है। अभी अभी वापस 1 महीने से मैं आने लगा हूँ, तो यार बनना तो चाहिए ना। तो मिलता हूँ मैं आपको कल।